अस्सलाम वालेकुम यार, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत ठीक है? उम्मीद करा तो ठीक हो। तो यार तो सारा यूट्यूब चैनल दे पे सर के नज़ारे असा तो आके बे असा तो दिखा दूँ कमान ते एक वीडियो सारी अगे अपलोड थी चुकी है कमान के बारे दी ते तो दिखाया से चले थी पे उन्हें छोटे बालान असा बाई पास में पे तो कमान ते चलाई शुरू थी पे यार अगर तुम सारे चैनल ते ही वे नवे तो सारे चैनल कर गिना लाइक ते सब्सक्राइब भी जरूर करे सो वीडियो विच कमेंट भी जरूर करे सो कमेंट करे सो लाजमी ताकि सारी वीडियो किमें बनती पे तुहाडे राय दे बराबर अस चल सो असा हुण नाल पहुंच चुके हैं। अस तुहानू दिखे सो भाई कमान की कटाई किमें थी पे कटाई थी पे ते जस्टन छड़ाई करन उमर तुहानू दिखा दसो अस हुण पहुंच चुके हैं कमान दे पा तो सारे कटाई कराने वाले शुरू था खड़ा इतना एक बंदा खड़े थे बाहर डेक्स अगो खड़ा असा मैंने तो दिखाने ते ट्रैक्टर भी लोड थी पाए दे भाई चोखा लोड थी आदे देख सकते हूँ तरतीब नाल आगे रखने ते छिलेंदा खड़न देख सकते यार ये सही लेबर दे मेंबर सही देख सकते साढ़े दे पवे ये वाली पात हूँ कल यार छिली पई है ते इधो छिलना दे इधो कला बंदा बच्चा खड़े दो बड़ा सामने आंदा पे बात इधो अपना ही सदा टपे सी बात आराम प्यार ना सुकून नाल आज जो हमारी ना दे थे लग सी ते ट्राली दौड़ में पे ट्राली भी लोड थी दिख रही है जस्ट ट्राली लोड थी वैसे मैं तो दिखा दे सुन तो देख सकते लेबर शुरू थी हम तो देख सकते कटाई थी कटाई जा रही है कटाई थी पे देख सकते ए वसीम है ते ए भी वसीम है दो एक जा खड़न इधो भी देख सकते वे तो सामने तुसा देख सकते वे ट्राली लोड थी पी है ट्राली लोड जस्ट थी वैसे हूँ तो दिखा दे सुन अद्धी थी खड़ी है लोड टैंकी थी खड़ी है गो ते जस्ट बैक साइड करे सुन हूँ तो दिखा दे सुन तो साढ़े गन्ने की लोडिंग शुरू है देख सकते हूँ गन्ने की लोडिंग शुरू है टैंकी फुल है गड्डी लोड है सिर्फ अगो टैंकी थी वजह हाले गड्डी सीधी करेंगे बेटा देख सकते दे पावे उत्तो एक बंदा बैठा होता तो दो टूटता बता ये दो गन्ना बच्चा पे ये लोड करे सुनते जस्ट लोड है लोडिंग शुरू है जस्ट गड्डी उठा पहुँच वैसे बड़ा खतरनाक बात दसा दो दो दे यार दो गड्डी लोड पे जाने तो उन्हें दे देने की कटाई कराना था साहब कयाम ड्राइवर ने ऐसा कहीं लग रहा बड़ा ड्राइवर है सरदार राशिद मुश्किल। अस्सलाम वालेकुम सोत क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत ठीक है? सोत कौन देना है? मोहना मोहना तेरे केरे जाते तुम्हारा घर है? धड़े नाल ते कि मैं लोडिंग गिंदे पवे अच्छा आज कितनी ट्राली है? अच्छा ये रकबे चो कितनी निकलते पे जा आज 6 ट्राली निकलते पे ठीक है सर देख सकते गड्डी लग गया तो लेबर शुरू थी गए लड़ाई करें पान तो आपको दिखे सो भाई एक इंटरव्यू गिंदा पाए
इंटरव्यू किया था कलो ते जस्ट इतने अगो हूँ इंटरव्यू गिनने का टाइम आ गया गिनने जरे लोड थी वैसे मतलब तो दिखा दसो देख सकते वे पिछले साल है लोडिंग शुरू थी।